बाबा जी धर्म नहीं सिखाता आपस में वैर रखना मगर उसके बावजूद धर्म के कारण सारे देश में नफ़रत और दुश्मनी फैली हुई है इसका क्या कारण है असल में धर्म है वो कुछ और चीज़ है जो मार्केट में धर्म है वो कुछ और चीज़ है असली धर्म, तो धर्म तो मार्केट में है ही नहीं धर्म प्रभु को परमेश्वर को एक्सप्लेन करता है वो है क्या जो धर्मों ने परमेश्वर एक्सप्लेन किया है वो परमेश्वर है नहीं जो परमेश्वर है वो एक्सप्लेन किसी ने किया नहीं फिर हम कैसे मान लें ये सब धर्म धर्म है हम मानते हैं ये धर्म हैं लेकिन एक्चुअली ये धर्म नहीं है जो धर्म असली है वो वेद में था जब वेद से हम अलग हो गए थोड़ा तो एक वेद को छोड़ के एक नया धर्म बना इसका मतलब अब धर्म नहीं रहा जैसे हमारा शरीर है देखने को हमें एक लगता है एक है हम वन लेकिन गुरुमत् से दो मानती है एक नहीं मानती दो शरीर है धर्म से दो बनता है दो शरीर है एक तो बॉडी है हमारी बाहर ये बॉडी है जो इस शरीर नहीं है धर्म का इस बॉडी से वास्ता नहीं है धर्म का आत्मा से वास्ता है आत्मा अपने आप में एक शरीर है वजूद है वो आत्मा क्या है इसका जवाब धर्म में है आत्मा कहाँ से आई कहाँ गई क्यों आई क्यों ये दुखी है क्यों इसे अहंकार है क्यों इसके दुख हैं ये सब धर्म में इस बीमारियों का जैसे धर्म मानता है कि जो होमे रोग है वो मानू को है आत्मा को है शरीर को तो हमें रोग है नहीं इसलिए दो शरीर हैं उस हमे का रोग जो है वो धर्म में है शरीर के जो रोग हैं वो औषधियों में वो भी वेद में है वो आयुर्वेदिक में है वो आयुर्वेद में बाहर जो ये शरीर है हमारा उसके रोग आत्मा के रोग जो हैं वो धर्म का वो चैप्टर है जिसे हम ब्रह्म ज्ञान आत्म ज्ञान कहते हैं आत्म ज्ञान जो है आत्मा के बारे में जब ज्ञान है जब ही तो आत्मा का इलाज करेगा जिसे शरीर के बारे में ज्ञान है वो ही तो शरीर के बीमारियों का इलाज करेगा ये दो अलग अलग हैं हमने तो रलगड़ कर दिए आत्म ज्ञान का चैप्टर बंद है सब धर्मों में इसलिए जितने भी ये धर्म हैं असल में इनमें कोई भी धर्म नहीं है ए, एक दफा हमारी तरखिलो से हो गई बात वो कहते है हम नहीं मानते भगवान को मैंने कहा कौन सा भगवान है जैसे तुम नहीं मानते वो कौन सा भगवान है जैसे तुम नहीं मानते बोले ये भी कोई सवाल है मैंने कहा क्यों तुम जब भगवान कहते हो ਉਹ ਕੌਣ ਸਾ ਭਗਵਾਨ ਹੈ ਜੇ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਤੇ ਜੋ ਭਗਵਾਨ ਮੈਂ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਉਹ ਤੂੰ ਨੇ ਸੁਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਤੇ ਉਹ ਮਾਰਕਟ ਮੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਮਾਰਕਟ ਮੇ ਭਗਵਾਨ ਹੈ ਉਹ ਉਸੇ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਤਾ ਉਹ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਸੇ ਜਨੀਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਤਾ ਉਸੇ ਬੁੱਧੀਵਾਨੋ ਨੇ ਕਦੇ ਮਾਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਉਸੇ ਮਾਨਨੇ ਕਿਆ ਜੋ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੈ ਧਰਮ ਕਾ जो उसमें भगवान है वो नहीं भगवान परमेश्वर है भगवान तो खैर आदमी ही होता है भाग्यवान ये परमेश्वर को भगवान बना दिया इन्होंने परमेश्वर छोड़ दिया कि वो तो तुम्हें किसी ने बताया ही नहीं जब मैंने वो बताया वो मान गए कि वो है फिर वो बोले किसी ने हमें बताया ही नहीं मैंने कहा यही बात है जो है तुम्हें बताया नहीं जो बताया वो है नहीं ये मसला है सब धर्मों का यूएनओ में मैंने यही कहा था कि हम बैठे हैं सब जो गॉड है वो क्या है जो उसे समझा दे तो हम मान लेंगे ये धर्म है गॉड कह लो राम कह लो अल्लाह कह लो खुदा कह लो कुछ भी उसका नाम रख लो आंखों को जो दुखाई नहीं देता कभी पैदा नहीं हुआ कभी मरता नहीं सर्वव्यापी है सर्वशक्तिमान है उसके आज्ञा के बगैर कुछ भी हो नहीं सकता है जो तो ने सारा सृष्टि पैदा की है जो सारी सृष्टि को चलाता है जो सबको रोजी देता है वो जो है वो हमें बता दो तो क्या है कौन है वो कंप्लीट धर्म उसे हम मान लेंगे पहले आप लोग बताएंगे सबके बाद मैं उठूँगा बताऊंगा अगर आपकी तसली हो गई तो ठीक है नहीं तसली हुई हम आगे तसली करने के खोज आगे जारी रख लेंगे किसी ने नहीं, नहीं कहा मुझे कि ये करो मान लिया जी जो तुम धर्म कहते हो ठीक है तो वो एक्सपोज हो जाते अगर ये चर्चा छेड़ते कि हम तो एक्सपोज हो जाएंगे हमारे पास है ही कुछ नहीं तो बात ये है जो असल धर्म है वो मार्केट में है या नहीं तो वो, वो गुरबाणी में है उसके अर्थ जो बदल दिए गए कब बदले जब गुड़ कहने पे पचास साल पाबंदी लगी ना सिख अगर गुड़ कहेगा तो उसे फंसी सर कलम कर दो उसका क्यों गुर और गुड़ में अंतर थोड़ा है गुर की बात करेगा हमारे गुरु नहीं है गुर है हमारे गुरु ज्ञान को भी कहते हैं वो दूसरे को ना बता दे धर्म क्या है पचास साल पाबंदी है इतिहास देख लो अपना इतिहास में लिखा हुआ है सब उस वक्त ये जो व्याख्या थी असल वो लुप्त तो हो गई ये नकली शुरू कर दी काशी वालों ने भाई गुरदास को बताते हैं काशी पढ़ के आया और भैया कबीर तो काशी में पैदा हुआ था उसे तो कुछ काशी में मड़ा नहीं वो तो कह रहा है, सगल जन्म शिवपुरी गवाया मेरा सारा जन्म शिवपुरी में नष्ट हो गया मरती बेर माँ उठाया जब मैं बिल्कुल बूढ़ा होगा तब माँ आया मैं माँ मैंने जो कुछ पढ़ा उसमें मुझे समझ आई कि असली धर्म है क्या तो वो लिखते पहले दर्शन माँ पायो पहले मुझे दर्शन मगर हुआ अपना आत्म दर्शन आत्मा क्या है अंदर से अपना ही दर्शन होगा किसी का दर्शन नहीं होना अपनी समझ आनी है कि आत्मा है क्या मैं क्या हूं यह धर्म है पूर्ण पूर्ण काशी वसे आई मैं दोबारा काशी बसाऊंगा तो काशी में तो कुछ है ही नहीं हम कहते हैं गुरु गोविंद सिंह ने काशी भेजे से कपड़े ਇਸ ਫਰਾਡ ਹੋਇਆ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਉਹ ਫਰਾਡ ਮੈਨੇ ਪਕੜ ਲਿਆ ਭਾਸ਼ਾ ਕਾ ਵੀ ਫਰਾਡ ਹੈ ਭਾਸ਼ਾ ਕਾ ਵੀ ਫਰਾਡ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਖਾਂ ਕੇ ਬਿਗਾਰ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਅੱਖਾਂ ਬਾਜੋ ਵੇਖਣਾ ਬਿਨ ਕੰਨਿ ਸੁਣਨਾ ਕਾਨ ਕੇ ਬਿਗਾਰ ਸੁਣਨਾ ਪੈਰਾਂ ਬਾਜੋ ਚੱਲਣਾ पाव के बगैर चलना है सफर तय होना है बिन हथी करना इन हाथों के बगैर कुछ करना है नानक हुक्म पिछाड़ के तो खसमें मिलना ये तो है कि पाँव से चलना नहीं हाथों से कुछ करना नहीं आँखों से देखना नहीं तो फिर एक जगह ये भी लिखा है ਕ ਚੜਣੀ ਚਲੋ ਮਾਰੋ ਗੋਬਿੰਦ ਕ ਚੜਨੋਂ ਤੇ ਚਲਣਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਚੜਨ ਕੋਈ ਛੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਪੈਰ ਕੋਈ ਛੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਤੁਮੇ ਤਾਂ ਚੜਨ ਪੈਰੀ ਬਤਾਏ ਸੰਤੋ ਕੇ ਚੜਨਾ ਸੰਤੋ ਕੇ ਪੈਰ ਹੈ ਕੀ ਚੜਣੀ ਚਲੋ ਮਾਰੋ ਗੋਬਿੰਦ ਨੈਤਰੀ ਸਤਗੁਰੂ ਪੇ ਖੜਾ ਨੈਤਰਨ नेत्रों से देखना है नेत्र क्या है जो देखने की शक्ति है वो नेत्र है आँख नेत्र नहीं है आँख के थ्रू देखना है आँख के थ्रू जो शक्ति पीछे देखती है वो नेत्र है यानी देखने की जो शक्ति है हमारी बुद्धि में पांच शक्तियाँ हैं हमारे जो हमारी बुद्धि है ना उसके पास पांच प्रकार की शक्तियां हैं उसके छह हैं छे घर छः गुर छे उपदेश गुर गुर बेस, एको बेस, अनेक बाबा जय घर करते कीर्ति होए, सो घर राख बढ़ाई तोए, है। छः हैं ये आँखों से देखने की शक्ति है जीप से खट्टा मिठ्ठा सू नाक से सूंघने की दुर्गंध सुगंध ये शक्ति है शरीर पे हमारे स्पर्श की शक्ति है हाथ लाए मच्छ मक्खी बैठगी मच्छर बैठ के हमें महसूस होता है आंख चाहे बंद हो सुपर शक्ति है ये शक्तियाँ हैं पांच हमारे पास एक शक्ति हमारे पास और है वो सिर्फ पहचानने की शक्ति है जैसे पुलिस वाले पहचान लेते हैं वो आदमी चला गया कोई गड़बड़ है वो है आत्मा की पहचानने की बात कभी आदमी ठीक नहीं है ये बातों से पहचान लेते हैं ये छे प्रकार की जो शक्ति है ना न दर्शन कहते हैं ऐसे छः प्रकार का दर्शन है हम दर्शन एक ही मानते हैं छः प्रकार का दर्शन क्या है हम कहते हैं देखो तो चाय मीठा ठीक है या नहीं देखो कहते हैं आँख से देख लो फिर दिखाई दे देगा देखो दे, दे, दे। लफ्ज़ देख लो बरतते हैं इस्तेमाल देखो कहा है हमने देखो कड़ा प्रसाद शीतल हो गया गर्म है या शीतल हो गया वो भी देखो करते हैं वो भी देखने, देखने का मतलब है समझना रंग देखते हैं रूप देखते हैं आंख से आंख से देखने को देखना मान लिया हमने और जो छह दूसरे हैं दर्शन उन्हें देखना मना ही नहीं ये भी प्रॉब्लम हमारी भाषा की है इसलिए हमें गुरबाणी समझ ही नहीं आई तो बाबा जी जो आज का राजनीतिक दवालियापन है तो ये बात थी कि धर्म लुप्त हो गया राजनीतिक दवालियापन होना ही था जब धर्म हमने छोड़ दिया जानबूझ के छोड़ दिया पढ़ाना बंद कर दिया यूनिवर्सिटियों में जितने इंटे, इंटेलिजेंट हमारे बच्चे थे हम थे वो दूसरी तरफ लगा दिए राजे ने तो ये तो होना ही था तो हो गया। रास्ता क्या है रास्ता ये है कि दो प्रकार के आदमी होते हैं एक लोग तो डुप्लीकेट धार्मिक बन जाते हैं साधु संत गुरु एक राजा होता है बल्कि राजा ही डुप्लीकेट एक फौज खड़ी करता है धर्म धर्म में लोगों को फंसा के रखते हैं वो महान संत हो जाते हैं राजे कहते हैं मेरे गुरु हैं ये महान संत हैं और वो संतों से सर्टिफिकेट देते हैं कि ये बड़े गुरमुख, हैं बड़े धर्मात्मा राजा हैं ये दोनों झूठे हैं एक दूसरे के पूर्व हैं ये होता है जब असली धर्म लुप्त हो जाता है और असली धर्म जब पैदा होते हैं दोनों उसके विरोध में खड़े हो जाते हैं राजा भी और धर्म बड़े भी यही हुआ गुरुओं के साथ धर्म भी ख़िलाफ़ है राजा भी ख़िलाफ़ है